ਪੰਜਾਬੀ ਟੈਸ਼ਨ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜੇ ਹੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਜੱਸੀ ਵੜਿਆ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਤਿਕਾਰ। ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਗ੍ਰੇਟ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਪੰਕਜ ਬੇਰੀ ਸਰ। ਸਰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਜੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਆਏ ਹੋ, ਪਹਿਲੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਲਮ ਕੀਤੀ ਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਲਮਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਆਹ ਫਿਲਮ ਬੜੇ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀਤੀ। ਫਿਲਮ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਫਿਲਮ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਸੀ ਤੋਂ ਮਰ ਜਾਣੀ। ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਵੇਖਿਆ ਨਾ, ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਇੱਕ ਯੂਨੀਕ ਜਿਹਾ ਕਨਸੈਪਟ ਹੈਗਾ, ਇੱਕ ਉਹ ਹਾਲਾਤਾਂ ਨੂੰ ਦਰਸਾਉਂਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਈ ਸਮੇਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਰੀਅਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ। ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾਈ ਗਈ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਰਿਐਕਟ ਸੀਗਾ? ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਟਰੋਂਗ ਕਹਾਣੀ ਲੱਗੀ, ਬੜਾ ਸਟਰੋਂਗ ਕੰਟੈਂਟ ਲੱਗਿਆ, ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਉਸੇ ਕਰਕੇ। ਬਿਕੋਜ਼ ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਹੈਗਾ ਐਕਟਰ, ਮੈਂ ਨੈਗੇਟਿਵ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਬੁੱਢਾ ਜਵਾਨ ਕਾਮੇਡੀ ਸਭ ਕਰਦਾ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਕੈਰੈਕਟਰ ਨੂੰ ਪੋਰਟਰੇ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ, ਹੈ ਨਾ। ਇੱਕ ਐਕਟਰ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀ ਹੈਗਾ? ਪਰਫੋਰਮ ਕਰਨਾ। ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਰੋਲ ਉਹਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਉਸ ਰੋਲ ਨੂੰ ਕਨਵਿੰਸਿੰਗਲੀ ਪਾਵਰਫੁਲੀ ਜੁੜ ਕੇ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਕੀਤਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਪੰਜਾਬੀ ਬੜੀ ਠੇਠ ਹੈਗੀ, ਬੰਬੇ 'ਚ ਵੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ, ਮਤਲਬ ਕਿੱਥੋਂ ਟੱਚ ਆਇਆ ਇਹ? ਮੈਂ ਜੀ ਬੇਸਿਕਲੀ ਪੰਜਾਬੀ ਹੈਗਾ, ਮੇਰੇ ਨਾਨਕੇ ਬੇਦੀ ਨੇ, ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਬੇਦੀ ਸੀਗੀ, ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਬਚਪਨ 'ਚ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਨਿਆਣਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਮੇਰੇ ਨਾਨਕੇ ਸਾਰੇ ਸਰਦਾਰ ਨੇ, ਅਤੇ ਪਰ ਘਰੇ ਮੰਮੀ ਮੇਰੀ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੀ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਕਦੀ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਛੱਡੀ ਨਹੀਂ। ਮੈਨੂੰ ਜਦ ਮੌਕਾ ਮਿਲਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦਾ ਸੀਗਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੀ ਪੰਜਾਬੀ ਠੀਕ ਹੈਗੀ। ਅੱਛਾ, ਨਾ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਦੀ ਕਿ ਸਭ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸੁਪਰ ਡੁਪਰ ਹਿੱਟ ਫਿਲਮਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਜ਼ਿਕਰ ਜੋਕਰੀ ਤਾਂ ਗੈਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਮੁਝੇ ਕੁਛ ਕਹਿਣਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਤੁਸੀਂ ਵਾਲ ਕਟਵਾ ਦਿੱਤੇ, ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਕਰਕੇ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਉਹ ਪਛਾਣਨਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਔਖਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਹਾਂ, ਬਿਕੋਜ਼ ਔਖਾ ਹੀ ਲੱਗਿਆ ਕਰੈਕਟਰ ਮਿਲੇ ਸੀ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਵਾਲ ਮੈਂ ਕਟਵਾਏ, ਇਹ ਤੇਨਾਲੀ ਰਾਮਾ ਕਰਕੇ ਕਟਵਾਏ ਸੀਗੇ, ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੋਅ ਮੈਂ 3.5 ਸਾਲ ਕੀਤਾ, ਜੋ ਬਹੁਤ ਪਾਪੂਲਰ ਹੋਇਆ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ। ਮਤਲਬ ਉਹ ਕਰੈਕਟਰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤਥਾਚਾਰਿਆ ਦਾ, ਉਹ ਆਲਮੋਸਟ ਅਮਰ ਹੋ ਗਿਆ ਕਰੈਕਟਰ। ਤੁਸੀਂ ਸੱਚੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਕੋਈ ਕਰੈਕਟਰ ਇੱਦਾਂ ਕਰਨਾ ਸੀ ਵਾਲ ਕਟਵਾ ਜਾਓ? ਮੈਂ ਇਹ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਕਰੈਕਟਰ ਮਿਲੇ ਕਿ ਮੈਂ ਗੰਜਾ ਹੋ ਜਾਵਾਂ, ਫਿਰ ਪਰਮਾਨੈਂਟਲੀ ਗੰਜਾ ਹੀ ਰਹਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੁਣ ਅੱਗੇ, ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਨਹੀਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਵਿਗ ਵੀ ਪਹਿਣੀ, ਕਈ ਕਿਸੇ ਰੋਲ 'ਚ ਵਿਗ ਵੀ ਪਾਈ, ਕਈਆਂ 'ਚ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਫਿਲਮ ਵੀ ਕੀਤੀ, ਮੈਂ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਹੁਣ ਮਤਲਬ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਮੈਂ ਜ਼ਾਤੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਊਂਗੇ, ਮਤਲਬ ਡਿਫਰੈਂਟ ਗੈਟਅਪ ਲੈਂਦਾ ਰਹਾਂਗਾ। ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਮੈਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੋਲ ਲਈ ਹੈਗਾ। ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕਰੈਕਟਰ ਕੀਤੇ ਨੇ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਵੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖਿਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਕਰੈਕਟਰ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਇਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤੁਹਾਡਾ ਨੈਗੇਟਿਵ ਕਰੈਕਟਰ ਹੈਗਾ? ਮੈਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਨਾ ਕਿ ਇੱਕ ਐਕਟਰ ਨੂੰ ਹਰ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਕਿਰਦਾਰ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਨੈਗੇਟਿਵ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ। ਮੈਂ ਨੈਗੇਟਿਵ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਕਰੈਕਟਰ ਨੈਗੇਟਿਵ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਕਾਮੇਡੀ ਵੀ ਕੀਤੀ। ਮੈਂ ਹਰ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਰੋਲ ਕਰਨਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦਾ, ਐਜ਼ ਐਨ ਐਕਟਰ ਮੈਨੂੰ ਆਨੰਦ ਆਉਂਦਾ ਕਰਕੇ। ਸਰ ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਲਮਾਂ ਵੇਖ ਦਿਓ, ਮਤਲਬ ਕੀ ਕਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਲਮਾਂ ਵੇਖੀਆਂ ਜੀ, ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਹੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਪਾਉਂਦਾ। ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇੱਛਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਐਂਟਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਵੱਡੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਕੀ? ਦੇਖੋ ਕੀ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਈ ਸੀ 1986 ਵਿੱਚ, ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਫਿਲਮ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਜਦ ਮੈਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਅਨ ਥੀਏਟਰ ਮੇਰੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀਗੀ, ਅਤੇ ਸਾਗਰ ਸਰਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਾਇਲਿੰਗੁਅਲ ਫਿਲਮ ਬਣਾਈ ਸੀਗੀ, ਹਿੰਦੀ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਸੀਗਾ ਅਗਲਾ ਮੌਸਮ, ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਸੀਗਾ ਵਗਦੇ ਪਾਣੀ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕਿਰਦਾਰ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਵੈਰੀ ਸਟਰੋਂਗ। ਉਹਦੇ ਪੰਕਜ ਕਪੂਰ ਵੀ ਸੀਗੇ, ਸੁਪ੍ਰਿਆ ਪਾਠਕ ਵੀ ਸੀਗੀ, ਅਮਰ ਨੂਰੀ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਫਿਲਮ ਸੀਗੀ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਕਾਸ਼, ਖਯਾਮ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਸੀਗਾ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਫਿਲਮ ਸੀ ਉਹ ਬਾਇਲਿੰਗੁਅਲ ਸੀਗੀ, ਲੇਕਿਨ ਕਿਸੇ ਕਾਰਨ ਵਿੱਚ ਉਹ ਫਿਲਮ ਰਿਲੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਈ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਲਮ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਤੈਂ ਕੀ ਦਰਦ ਨਾ ਆਇਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਹੋਰ ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਲਮ ਕੀਤੀ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਫਿਲਮ ਕੀਤੀ ਸੀ ਸੂਬੇਦਾਰ, ਗੁਰਦਾਸ ਮਾਨ ਜੀ ਸੀਗੇ ਉਹਦੇ, ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਮੈਂ ਵਿਲਨ ਸੀਗਾ, ਯੋਗਰਾਜ ਸਿੰਘ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਬਣਿਆ ਸੀ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੰਬੇ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਬਿਜ਼ੀ ਸੀਗਾ, ਫਿਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੈਂ ਫਿਲਮ ਕੀਤੀ ਸੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਫਰੀਡਮ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਮੈਂ ਬੜਾ ਸਟਰੋਂਗ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਦਾ ਰੋਲ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ। ਫਿਰ ਬੜੇ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਹਾਲਾਤ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਨੇਮਾ ਦੇ ਬਹੁਤ ਬਦਲ ਗਏ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਲਮਾਂ ਬਹੁਤ ਰਿਚ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਬਹੁਤ ਉੱਚੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਆ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਨੈਚੁਰਲੀ ਮੇਰੀ ਵੀ ਮੇਰੀ ਬੜੀ ਇੱਛਾ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਧਿਅਮ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਦੋ ਅੱਛੇ ਵਧੀਆ ਕਿਰਦਾਰ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗਾ। ਸਿੱਧੂ ਮਰਜਾਣੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਇਸ ਕਰੈਕਟਰ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਹੋਮਵਰਕ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਜਾਂ ਕੀ ਕੁਝ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਪਿਆ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਢਾਲਣ ਦੇ ਲਈ? ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਐਕਟਰ, ਹਾਂ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ, ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਗੋਜ਼ ਟੂ ਰਾਈਟਰ ਡਾਇਰੈਕਟਰ, ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੋਈ, ਖੂਬ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੋਈ, ਉਹ ਸੋਚ ਵਿਚਾਰ ਹੋਇਆ, ਮੈਂ ਖੂਬ ਸੋਚਿਆ। ਬਿਕੋਜ਼ ਐਕਟਰ ਦਾ ਖੁਦ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਮੈਜਿਨ ਕਰਨਾ, ਓਬਜ਼ਰਵ ਕਰਨਾ, ਇਮੈਜਿਨ ਕਰਨਾ, ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਉਹ ਐਕਟਰ ਨੂੰ ਹੋਮਵਰਕ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੀਤਾ ਮੈਂ।
फिर मैं लग्या कि हाँ ये करैक्टर इस तरह इस तरह इस तरह इस तरह हो सकता है। बहुत धन्यवाद सू समा देने दे बिल्कुल गल करिए फिल्म रिलीज़ हो रही फिल्म पी टी सी ऐप पर रिलीज़ होगी। फिल्म का नाम है सीतो मर जानी। फिल्म उन्होंने हालातों को दर्शाऊगी जेडे कह सकते हैं कि 90 के दहाके तो जो पहले के हालात होंगे पंजाब दे विच कि किस तरह करजे की मारहिट दवे कुछले लोग उन्होंने साहूकार वालों कि उन्होंने अपना शिकार बनाया जाता है उन्होंने हालातों को दर्शाऊँ की कहानी है सीतो मर जानी। बहुत खूबसूरत जी कुड़ी मौजूद आ जिन्हें फिल्म बा कमाल ने सो हाल ही फिल्म रिलीज़ हुई हैगी सीतो मर जानी। कह सकते हैं कि बा कमाल इन्हां दी अदाकारी है। सो साडे नाल मौजूद ने अरजू, बहुत स्वागत है। सत श्री अकाल जी सारयां नूं पहलां मेरे वल्लों। किदां ठीक ठाक? हाँ जी मैं ठीक हाँ। अच्छा सब तो पहलां तुहानूं बहुत मुबारक है तुहाडी जिद्दां फिल्म की गल करिए ना सीतो मर जानी। अच्छा तुहाडा करैक्टर थोड़ा बा कमाल करैक्टर है ना काड़ी नाम सुन के मतलब किवें दा होएगा जो तुहानूं पता वी तुहाडा नाम करैक्टर दा काड़ी आ तां मतलब सवाल ही है किवें दा करैक्टर होएगा की होएगा? हाँ जी जो मैं पहली बार स्क्रिप्ट सुनी सी तो उन्होंने मैंने नरेट किया कि तुहाडे नाम करैक्टर का नाम काड़ी है। इनिशियली मैंने बहुत इंट्रस्टिंग लग्या सी कि ये किदां दा नाम है लाइक मैं फर्स्ट टाइम सुनया सी इदां दा रूरल नेम क्योंकि मेरी लिविंग जिहड़ी है इहदे तो बहुत ही डिफरेंट है। मैं रूरल पंजाब नूं बहुत ज़्यादा नहीं जुड़ी हुई सी तो मैं बहुत ज़्यादा इंट्रस्टिंग लग्या सी। फिर मैं जिद्दां स्क्रिप्ट पढ़ी तो जिद्दां मैंने करैक्टर पोर्ट्रे किया गया सारा तो मैं बहुत सोहना लग्या। जिदा गल की ना कि कुड़ी बेशक पंजाब दे नाल जुड़ी पर जो तुसी फिल्म वेखोगे लगता है कि पंजाब तो बाहर ही नहीं हैगी तां इन्नी इन्नी चंगी पंजाबी दा की राज? दरअसल गल ये है कि मेरा एक्सेंट पंजाबी है घरी सारे पंजाबी बोलते हैं बट मेन गल ये है कि जिवें बहुत ज़्यादा रूरल करैक्टर उहदे च शो किया गया है तो मेरा जिहड़ा करैक्टर है मैं शायद फर्स्ट टाइम उस मूवी च गोई विच हत्थ पाया सी ते मैनू उन्होंने पाथी बनाना सिखाया सी। सो वह सारी चीज़ा जो ने जिवें उत्थे बहुत ज़्यादा पशु भी ने उन्होंने पट्ठे पाए जाते हैं तो यह सारी चीज़ा ये मतलब नहीं सी मेरे हाउस होल्ड से तो यह सारी चीज़ा मेरे लिए नवीं सी तो इन्हां दी गल कर रही हूँ बिकॉज आई एम पंजाबी एंड आई बीन बॉर्न एंड ब्रॉटअप इन पंजाब तो करके मैं पंजाबी बहुत वधिया तरह लिखनी पढ़नी तो सुननी आती है मैं टच डाय दे नाल बट मैं कुछ कुछ इदा के जिमें कल्चरल अपने पार्ट से उन्होंने बारे नहीं पता सी तो इस मूवी के जरिए मैं बहुत कुछ सीखने वास्ते मिले। जिदा जिक्र किया कि तुम पंजाब आए हो पिंड च गए हो कि चीज़ थी जी थोड़ा लग्या भी यार आ चीज़ पंजाब होंगी है तो सीख के खुशी जी हुई महसूस हुई हैरान जी हुई? गल ये कि मैं देखा तो है पंजाब नूं बहुत पहला मतलब परसनल एक्सपीरियंस नहीं किया जिहड़ा उत्थों दा कल्चर सी ये सारी मूवी जिहड़ी है गंगानगर शूट की सी तो थोड़ा जिहा उत्थे कल्चर लिटल बिट डिफरेंट सीगा उत्थों तो बहुत ज़्यादा रूरल एरिया सी सारा कुछ ही नवा सीगा उत्थों जिहड़ा उत्थों दा एनवायरमेंट सी लोगों की बोली सी लोगों का पहरावा सीगा सब कुछ बड़ा न्यू तो बहुत ज़्यादा मतलब अट्रैक्टिंग सीगा। जिदा तुहाडा करैक्टर सीगा ना जिदा जिक्र किया कि बहुत घट पंजाब रहे हो तुसीं बहुत पंजाब नाल जुड़िया सीगा होमवर्क किन्ना करना पिया सीगा वह करैक्टर दे लई ढलन दे विच तुहानूं? आई मस्ट से कि ये हले तक टचवुड मेरी लाइफ इदा का प्रोजेक्ट रहा है कि मैं ये तो सब तो ज़्यादा काम करना पाया क्योंकि जो काड़ी की परसनैलिटी है तुम सारे जो मूवी देखोगे तो काड़ी की परसनैलिटी बहुत बिटर है बहुत कौड़ी है वो कुड़ी वो अंदर जरा भी लाइक जरा भी दया नहीं है वो अंदर बट बहुत ज़्यादा बोल्ड है वो अब्यूज़ भी करती है गाला भी कड़ती है तो मेरी परसनैलिटी तो बहुत ज़्यादा ओपोजिट है जो कि मैं रियल लाइफ नहीं हाँ तो मैं आई थिंक बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करना पाया क्योंकि वो मेरे करैक्टर आ नहीं रहा है। मैं डायलॉग जरूर बोल देती सी बट डिलीवर नहीं हो पाता कि मैं गाल किसी को कढ़ी है सो गौरव सर हेल्प मी अलॉट तो बहुत काम करना पाया। मान लिया भी कुड़ी गाला नहीं करती है? हाँ जी सीख के हम गाला कढ़ने सीख गए। हाँ जी मैं सीख गई बट स्टिल। जब तुम मतलब गाला कढ़ने सीख गए पहली गल किनू कढ़ी सी फोन ते ना मतलब हुंदा ना वे आ चीज सीखी है तो पक्के दोबारा नहीं नहीं नो पर्सनली किसी ने अब्यूज नहीं किया मींस पर एदियां जेड़ियां गाला सी वो एक पंजाबी दे चुनवे जे वर्ड हुंदे सी आई कैन से दैट बड़े औखे जे वर्ड होंगे प्रोनाउंस करने जिन्हों का मैं मतलब समझ नहीं आता कि ये गाल भी हो सकती है तो उन्होंने बहुत ही लहजे चो चके हुए वर्ड्स होंगे कि जो मैंने फर्स्ट लुक तो पता नहीं लगे कि यह गाल भी होंगी है तो करिए दस ना इन्होंने फिल्म की गुड्डियां पटोले करैक्टर बा कमाल। हाँ जी तो वो मेरा करैक्टर गुड्डियां पटोले बहुत छोटा जहा करैक्टर से बट मैं वो करैक्टर भी आपकी लाइफ पूरा इंजॉय किया उत्थे सैट के डेज से अपने करैक्टर पूरा इंजॉय किया जो गुड्डियां पटोले का करैक्टर से वो भी रूरल करैक्टर सगा मेरा बट वो इन्ना रूरल नहीं क्योंकि वो कुड़ी वैल एजुकेटिड से तो वेद इन्ना ज़्यादा रूरलपन नहीं भरया हुआ मूवी वो एंटरटेनमेंट परपज लिए मूवी से तो एक सोशल मैसेज लिए मूवी बनाई गई है। ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਲਾਈਨਅਪ ਹੈ ਕੀ ਅੱਗੇ ਹੋਊਗਾ? ਹਾਲੇ ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਲੋਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਬਿਕੋਜ਼ ਹਾਂਜੀ ਨੇਮਸ ਡਿਸਕਲੋਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਦੋ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ ਨਾਲ ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਆਈ ਹੋਪ ਅਗਰ ਉਹ ਫਾਈਨ ਵਾਈਂਡ ਅਪ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਲਦੀ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੂਗਾ।
बिल्कुल गल करिए फिल्म रिलीज़ हुई है सीतो मर जानी, मैनू लगता कि बा कमाल एक फिल्म आ है ना, क्योंकि वह पंजाब के उस दहाके की गल है जदों बहुत सारे दब्बे कुचले लोगों साहूकारा के वलों रहीशां के वलों उन्होंने शिकार बनाया जाता है, उन्होंने हालातों को दर्शाती सी कहानी। अगर तुम ये फिल्म वेख सकते हो तो पी टी सी ऐप से इस फिल्म तुम जरूर वेखो। नाल बहुत खूबसूरत जी कुड़ी, बहुत खूबसूरत ही अदाकारा मौजूद है कृति, उन्हां दी फिल्म रिलीज़ हुई है, फिल्म का नाम है सीतो मर जानी। स्वागत है तुहाडा, बहुत बहुत स्वागत है। धन्यवाद, थैंक यू। कितना ठीक ठाक? हाँ जी, तुसी दसो किवें हो? वधिया, बड़े तुहाडी क्यूट जी, तुहाडी स्माइल है ना, सतन दस भी तुसी बड़ी बड़ी जल्दी फिल्मा च नहीं आए? नहीं, मतलब पीटीसी के लिए साथ तो मेरी पहली मूवी है, और गौरव सर ने मेरे से बात की तो उनको पता चला कि मैं पंजाब से ही हूँ, तो मैं मुंबई में थी उस टाइम, और तो उन्होंने मुझसे बात की और फिर हम लोग आए, स्टोरी उन्होंने मुझे समझाई, उस पर वर्क किया हम लोगों ने, फिर मैंने अपने ऊपर वर्क किया, तो अब और गंगानगर साइड पे थे हम लोग, वहाँ पे शूट किया एक महीने के अराउंड। तो फिर पहली फिल्म है ना? हाँ जी। फिल्म ऑफर हुई कितनी एक्साइटमेंट सी जदों तुहानू कॉल आई, रात नूं नींद आ गई सी भी? बिल्कुल नहीं आई थी, मैं इतनी ज़्यादा एक्साइटेड हो गई थी, लाइक अच्छा मैं ही पक्का मैं ही हूँ। लेकिन फिर अच्छे से बात हुई, फिर हमें बताया गया कि हमें जाना है मुंबई से, लाइक फ्लाई करना है वहाँ पर, तो उसका तो पहले तो मुझे ऐसे बताया गया कि वहाँ का टेम्परेचर ये रहेगा, आप कर लोगे, सब कुछ अच्छे से समझा दिया, तो मुझे प्रिपेयर किया, क्योंकि ऐसा होता है कि वहाँ का जो रूरल एरिया होता है थोड़ा डिफरेंट होता है, वहाँ का कल्चर डिफरेंट होता है, प्लस हम थोड़ा गर्मियों में शूट कर रहे थे तो बहुत गर्मी थी, और हमारा आउटडोर शूट था मोस्टली, तो इसलिए पहले मुझे सब समझा दिया, मैंने कहा ठीक है मैं प्रिपेयर्ड हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं आ जाऊँगी। तो उसके बाद फिर हम लोग गए वहाँ पर, तो डे वन से सब स्टार्ट हो गया, जो मेकअप, लुक टेस्ट एंड ऑल, फिर प्रॉपर मैं ऐसे पिंड वाली लड़की बन गई थी वहाँ पर, और उसके बाद फिर शूट स्टार्ट हो गया। सब तो पहला फिर तुम कॉल किन की जो तुम फिल्म वालों कॉल आई, तुम किनू दस सब तो पहला? मेरे पेरेंट्स को मैंने घर पर कॉल किया, मम्मा पापा को बताया मैंने कि ऐसा ऐसा हो गया है, तो वो भी पहले इतने एक्साइटेड हो गए थे, इतने खुश हो गए थे, और उसके बाद फिर थोड़ा डाइजेस्ट किए बाद, मेरी बहन थी साथ में, फिर उसके बाद कॉल किया हमने गौरव सर को, सारी डिटेल्स डिस्कस की और फिर हम चले गए थे। तुसी जिद्दां कहा तुसी ना बॉम्बे तो हो, रहने बॉम्बे हो हुण, पंजाबी सीखने के विच कितनी की दिक्कत आई, क्योंकि जदों असीं तुहाडा करैक्टर वेख्या लगता सी वी इक सच्ची पिंड वाली कुड़ी आ, सच्ची उही है ना, तुहानू किन्ना औखा लग्गा? मुश्किल था क्योंकि मैं मुंबई में रह रही थी, तो मुझे पंजाबी ऐसे आती है बट अर्बन पंजाबी, लाइक नॉट ए रूरल जो होती है ना, पूरी ठेठ पंजाबी होती है, हाँ जी, वो थोड़ी मुश्किल थी, तो मुझे डायलॉग्स दिए जब, तो थोड़ा गौरव सर को भी ऐसी था कि पता नहीं हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, क्योंकि इतना मुश्किल है पंजाबी बोलना, फिर मैंने प्रॉपर लर्न किया, मेरे घर वालों को आती पंजाबी, तो फिर उन्होंने उनसे सीखा मैंने, उस पर वर्क किया, सर के साथ मैंने वर्कशॉप लगाई, तो बात की उनसे, वो समझा रहे थे कैसे डायलॉग्स पर वर्क करना है, कौन से डायलॉग्स किस वे से बोल सकते हैं, तो फिर वो सब किया। और केड़ी तुसी फिल्म वेखी है ना, मतलब वो जोनर ढलन दे लई वेखना पैंदा ना, भी तुहानू की करना पैगा, तुसी वेख्या कुछ ऐसा? मैंने उन टाइम पे बहुत सारी मूवीज़ देख ली थी, सारी ऑलमोस्ट मैंने पंजाबी मूवीज़ देख ली थी, उससे पहले मैंने इतनी मूवीज़ नहीं देखी हुई थी, बट जो उसके बाद बोला मैंने सारी मूवीज़ देख ली, क्योंकि मुझे देखना था कि वहाँ का मूवीज़ में कैसे दिखाते हैं अपने आप को, और वहाँ का लाइफस्टाइल कैसा है, उस मूवी में जो लोग होते हैं वो बोलते किस वजह से, क्योंकि हर एक सिनेमा जो होता है वो अलग वे से दिखाता है अपने आप को, तो मैंने ये देखा कि जो बॉलीवुड है या फिर पीटीसी वाले हैं वो लोगों ने कैसे किस वे से मूवी को बनाते हैं या दिखाते हैं, फिर मैंने वो देखा, और साथ में फिर अपनी पंजाबी भी वर्क किया वहाँ पे, जो डायलॉग्स थे वो भी थोड़े समझे सीखे, और फिर उस पर वर्क करके हो गया। पंजाब आके कितना लगे, कि चीज़ है जी उतो सीखी, तुम्हें लगे भी नहीं वधिया है ये चीज़ पंजाब तो मैं लेके जाऊँगी? यहाँ का प्यार, अपनापन, यहाँ मैं ये बोलूँगी कि अगर पंजाब में जो अपनापन है ना वो शायद कहीं नहीं होगा, और यहाँ का खाना तो, और जैसे मैं पंजाब में ही थी पहले, तो जब मैं मुंबई गई तो मैं एक ही डिफरेंस ये देखती हूँ कि यहाँ पर लोग सब अपने आप को प्यार से रहते हैं, दूसरों को ये समझते कि हाँ ये हमारा ही है, और चाहे वो आसपास के मोहल्ले वाले हो, अड़ोसी पड़ोसी या दूर के कोई भी हो, सब अपनापन दिखाते हैं, शायद वो बाहर जगहों पे ऐसे देखने को नहीं मिलती है, वहाँ पे फ्रेंड्स होते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन वो एक टच होता है ना, फील होता है कि यार जो हमारी मिट्टी से है वो शायद बाहर नहीं मिलता। अगे तुहाडा की सुपना की है, किन्ना नाल कम करना है ना, तुसी तुहाडी फिल्मां दे विच एंट्री होगी, पंजाबी फिल्म देखदी हूँ, किन्ना दे फैन? मैनू एमी विर्क पसंद है, और सोनम बाजवा वो तो बहुत पसंद है मुझे, और दिलजीत दोसांझ वो तो चलो बॉलीवुड में भी आ चुके हैं, तो वो तो बहुत अच्छे लगते हैं, तो उनके साथ काम करना है, तो या
ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਾਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਵੀ ਕੋਈ ਕੋਈ ਫਿਲਮ ਵਿੱਚ ਕੰਮ, ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਐਕਸਾਈਟਮੈਂਟ ਹੋਈ? ਨੈਕਸਟ ਲੈਵਲ ਮਤਲਬ ਇਹ ਐਸਾ ਕਿ ਉਨਕੋ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹੂੰ ਟੀਵੀ ਸਿਨੇਮਾ ਪੇ ਮੂਵੀਜ਼ ਮੇ ਔਰ ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਕਾਮ ਕਰਨਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੋ ਲਾਈਕ ਅੱਛਾ ਲੱਗੇਗਾ। ਪਲਸ ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਸੀਖਨੇ ਕੋ ਜੋ ਮਿਲੇਗਾ ਨਾ ਵੋ ਤੋ ਮਤਲਬ ਮੈਨੇ ਪੰਕਜ ਬੈਰੀ ਸਰ ਕੇ ਸਾਥ ਬਹੁਤ ਸਿੱਖਾ, ਨਿਰਮਲ ਰਿਸ਼ੀ ਮੈਮ ਥੇ ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਬਹੁਤ ਸਿੱਖਾ। ਤੋ ਜਬ ਆਪ ਕਿਸੀ ਐਕਟਰਸ ਕੇ ਸਾਥ ਕਾਮ ਕਰਤੇ ਹੋ ਨਾ ਤੋ ਜੋ ਗਿਵ ਐਂਡ ਟੇਕ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕੋਈ ਕੋ ਐਕਟਰਸ ਕੇ ਸਾਥ ਹੋਤਾ ਹੈ ਵੋ ਆਪਕੋ ਆਪਣਾ 100% ਦੇ ਰਹੇ ਤੋ ਆਪਕੋ ਵੀ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਵੀ ਆਪਣਾ 100% ਦੋ। ਤੋ ਵੋ ਐਕਟਿੰਗ ਮੇਂ ਹੀ ਦੇਖਾ ਜਾਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਵੋ ਆਪਕੋ ਡਾਇਲੋਗਸ ਜਿਤਨਾ ਦੇ ਰਹੇ ਜ਼ੋਰ तो आपको इतना रेसिप्रोकेट कर सकते हो। तो वैसे मैंने यहाँ पर किया और अगर मेरा उनके साथ होता है तो बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा और बहुत मज़ा भी आएगा। अगे तो प्रोजेक्ट साझा कर सो कभी अगे तो और प्रोजेक्ट आ रहे हैं? अभी कुछ प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, यहाँ पर भी है, मुंबई में भी है थोड़ा सा। तो जैसे एडवर्टीजमेंट्स भी है और सीरियल्स वगैरह के लिए भी आ रहे हैं मुझे, तो देखते यहाँ से भी पंजाबी सीरियल्स के लिए भी था। तो मैं एक बार इस मूवी के बाद आगे देखते हैं, वर्क करते हैं उस पर। ਹੁਣ ਲੱਗਦਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਵੀ ਸਿਕਿਓਰ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਵੀ ਚਲੋ ਐਂਟਰੀ ਹੋ ਗਈ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਸੌਖਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰ ਐਂਟਰੀ ਹੋਣਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਟੈਲੈਂਟ ਹੈ ਤਾਂ ਐਂਟਰੀ ਹੋ ਹੀ ਜਾਂਦੀ ਵੈਸੇ, ਲੇਕਿਨ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਭੀ ਕਭੀ ਕਿਉਂਕਿ ਟੈਲੈਂਟ ਪਹਿਚਾਨਣਾ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਭੀ। ਪਰ ਗੌਰਵ ਸਰ ਨੇ ਟੈਲੈਂਟ ਪਹਿਚਾਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚਾਂਸ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਬਾਤ ਹੈ ਇਹ। ਔਰ ਅਬ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਮੂਵੀਜ਼ ਮੇਂ ਜੋ ਵੀ ਕੰਮ ਮਿਲੇਗਾ, ਤੋ ਆਈ ਟਰਾਈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਬੈਸਟ ਦੂੰ। ਸੋ ਯਾ, ਥੈਂਕ ਯੂ, ਵੈਲਕਮ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨੋਟ ਕਰੋ ਕਿ ਫਿਲਮ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਸੀਤੋ ਮਰਜਾਣੀ, PTCF 'ਤੇ ਫਿਲਮ ਆਏਗੀ। ਸੋ ਵਾਹ ਕਮਾਲ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜਿਹਾ ਕੰਸੈਪਟ ਹੈ, ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜੀ ਫਿਲਮ ਹੈ। ਬਣੇ ਰਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬੀ ਰੇਸ਼ਨ।